हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ऑन करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। आज मैं आपको सॉल्विन कोल्ड सिरप के यूज करने और इसके साइड इफ़ेक्ट बताऊंगा। सॉल्विन कोल्ड सिरप छोटे बच्चों को सर्दी, जुकाम, बुखार, खांसी, नाक बंद होना, सर में दर्द होना, ऐसी परेशानी में आप सॉल्विन कोल्ड सिरप बच्चों को दे सकते हो। इसे वजन के हिसाब से या एज के हिसाब से खिला सकते हो। फिर भी आप इसे डॉक्टर की सलाह से दे सकते हैं। अगर आपका बच्चा 3 साल या 5 साल का है तो उसे आप 5 ml दे सकते हैं। 1 साल से 3 साल वाले बच्चे को 2.5 ml दे सकते हो, या फिर 7 से 8 साल का बच्चा है आपका तो उसे आप 10 ml दे सकते हो। दोस्तों, आप बात करते हैं इसके प्राइस की, तो ये 70 रुपये में आपको 60 ml की सिरप मिल जाती है। अब बात करते हैं इसके कंटेंट्स की। दोस्तों, इसमें पैरासीटामोल 700 mg होता है और फेनाइलेफिन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg होता है। क्लोरफेनिरामाइन 2 mg होता है। सॉल्विन कोल्ड सिरप पिलाते हैं आप और बच्चे को ज़्यादा नींद आ रही है या उल्टियाँ हो रही हैं या शरीर में कहीं एलर्जिक टाइप की खुजली हो रही है तो आप उसे बिल्कुल भी ना पिलाएं और पिलाना इसे बंद कर दें। और दोस्तों, सॉल्विन कोल्ड सिरप इफ्का लेबोरेट कंपनी का होता है। सॉल्विन कोल्ड सिरप सभी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाता है। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना। थैंक यू।